महफिल कौन करा रहा है? चौधरी वकास मोहम्मद अब्दुल्ला और सकलैन इन्हें ये महफल कराई है। अल्लाह ताला इन्हें बरकत अता फरमाए और इन्हें अल्लाह खैर अता फरमाए। वो तो गर्मियों में नहीं सी पड़ी, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वलाकिबतु लिल्मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة وسلام हमदे बेहद मर खुदाए पाकरा आंकी मां दाद मुश्ते खाकरा हजार बार बशोयम दहन से मुश्क गुलाब हुनूज नाम तू गुफ्तन कमाल बेअदबीस्त बंदाए परफुर्दिगारम उम्मत अहमद नबी दोस्त दारम चार यार ताबे औलाद अली मजहब हनफिया दारम मिल्लत हजरत खलील खाक पाए गौसे आजम जेरे साया हरवली अजीजा ने मोहतरम अजीजम वकास साहब ने इस बज़्म दा एहतमाम फरमाया है। अल्लाह रब्बुल इज्जत इस साथी नू बड़ा प्यारा बेटा है इस दा जजाए खैर और अजरे अजीम अता फरमाए। आप सब अहबाब जो तबलीग की नीयत नाल चंद जुमले मैं अर्ज करांगा उन्होंने तवज्जो नाल समात फरमाना और फिर उसनू याद रखना। कुरान करीम की एक आया मुबारक में पढ़ी है अल्लाह फरमा दिन फइन्नल्लाहा हुआ मौला हु
پس بے شک وہ اللہ تمہارا مولا ہے۔ قرآن کریم دی یہ الفاظ واضح نے کہ اللہ ایمان والیاں دا مولا ہے، تو ثابت ہویا کہ اے صفت اللہ دی۔ آفت شاید ٹھیک رہنا ہے، میں سوچتا بیا وہ کی لیے بیٹھا ہے، ماشاءاللہ۔ تو حضرت اللہ تہاڈا مولا ہے، لفظ مولا عربی زبان دا لفظ اور دے کئی معنی نے، اگر مولا دا مطلب ہوئے لائق عبادت الہ تو پھر یاد رکھنا کہ او صرف کائنات وچ ایک ہی اور وہ اللہ ہے، اس تو سوا کوئی لائق عبادت نہیں ہو سکتا۔ سر آپ کو سمجھ آئی کہ نہ؟ عبادت صرف اللہ دی، توجہ ہو گئی؟ بعد لوگ کچھ مسائل وچ اپنی عدم توجہ دی وجہ تو غلطی دا شکار ہوتے ہیں۔ مثلا میں ایک خطیب صاحب دا سن رہا سا جملہ ہے، وہ فرما رہے سن کہ عبادت اللہ دی ہے لیکن ذکر علی عبادہ، اللہ دا علی دا ذکر کرنا بھی عبادت ہے، کیونکہ اللہ دا ذکر کرنا بھی عبادت ہے تو علی دا ذکر کرنا بھی عبادت ہے۔ تو دونوں گلاں ٹھیک نے، سمجھنے وچ فرق ہے۔ اللہ تعالیٰ نو سجدہ کرنا وہ عبادت ہے، وہ دا ذکر کرنا بھی وہ عبادت ہے، لیکن اسی علی دا ذکر بھی اللہ نو خوش کرنا واسطے کرنے، تو اس معنی وچ عبادت ہے کہ علی اللہ دے پیارے نے اور محبوب نے، اسی اگر انہوں دا تذکرہ کریں گا کران گے تو اللہ دی عبادت ہوئے گی اور اللہ خوش ہوئے گا۔ اے عبادت علی دی نہیں، اے عبادت بھی اللہ دی ہے، کیونکہ علی اللہ دے ولی ہیں۔ تو اللہ دے ولیاں دا ذکر کریے تو اللہ راضی ہوندا ہے۔ اللہ خود قرآن وچ ولیاں دا ذکر کیتا ہے اور ارشاد فرمایا فذکر فی الکتاب مریم اذ انتبذت من اہلھا مکانا شرقیا، تو یاد رکھیے اللہ فرماتے ہیں وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، اللہ دی عبادت کرو، او دے نال کسے نو شریک، عبادت وچ بھی او دیاں صفتاں وچ بھی تے او دی ذات وچ بھی نہ ٹھہراؤ۔ تو بڑا حساس مسئلہ ہے ذہن نو صاف رکھنا کہ عبادت رسول اللہ دی بھی نہیں ہو سکتی۔ اگر حضور نال محبت کریے تو اس معنی وچ عبادت ہے کہ اللہ راضی ہوندا ہے او دے نبی نال محبت کریے، اور حضور نے ارشاد فرمایا لا تتخذوا قبری مسجدا، میری قبر نو سجدہ نہ کرنا۔ کیوں؟ اللہ نو سجدہ ہے، او دے غیر نو سجدہ۔ تو مسئلہ ہے توحید اور شرک، ایمان دی بنیاد ہے، کہ اس مسئلے نوں سمجھان واسطے سوا لاکھ نبی آئے ہیں۔ آپ دی سمجھ آ گئی بھائی صاحب؟ عبادت اگر کوئی مولا علی دی کردا ہے تو دین دے دائرے تو باہر، عبادت اگر کوئی رسول اللہ دی کردا ہے تو دین دے دائرے تو۔ اگر علی پاک تے رسول اللہ نال محبت کرو گے تو اے اللہ دی عبادت اس معنی وچ ہوے گی کہ اللہ نو اے پسند دے۔ آپ نو سمجھ آ گئی؟ اور جو چیز اللہ نو پسند دے او دے تے راضی ہو کے ثواب عطا کر۔ منہ ساڈا کعبے ال ہوندا ہے، سجدہ کعبے نو نہیں۔
मुंह का ब्याल है सजदा का बेनू मुंह का ब्याल है नमाज अल्लाह वास्ते आप समझ आ गया। तो अगर कोई आखे तुसी काबे दी इबादत करदे हो तो झूठ बोलता है। असी काबे दी इबादत नहीं करदे, काबे दे रब दी इबादत करने आ, क्योंकि अल्लाह फरमाया फल याबुदु रब्ब हाज़ल बैत, इबादत इस घर दे रब दी करो। सूरह कुरैश। तो अजीजा ने मोहतरम, अगर मौला दा माना होवे लायक इबादत तो फकत अल्लाह है। और अगर कोई इस गल ते जिद कर लवे कि अल्लाह तो सिवा कोई मौला हो ही नहीं सकता, तो फिर कुरान पाक की इस आयत का माना करना गलत हो जाएगा कि अल्लाह खुद फरमा रहे वह जिबरील, जिबरील भी तुहाडा मौला है। लिहाजा मौला का सिर्फ माना लायक इबादत नहीं, बल्कि मौला का एक माना मुश्किल कुशा भी है, एक मौला का माना दोस्त भी है। मौला का माना दोस्त भी है ते मुश्किल कुशा भी है, यानी जेड़ा मुश्किल वक्त तुहाडे काम आए वह भी तुहाडा मौला है, तुहाडा दोस्त है। तो अल्लाह ने फरमाया फइन अल्लाह हुआ मौला हो, अल्लाह तुम्हारा मौला है, व जिब्रील, जिब्रील तुम्हारा मौला है, व सालिहुल मोमिनीन, और जितने औलियाए कामिलीन हैं वो सारे ईमान वालों के मौला हैं। तो अल्लाह जब मदद करता है ना किसी की, तो आपको ही नहीं आता मदद करना। उसकी मदद करने का तरीका की है, जंगे बदर, कौन सी जंग? जंगे बदर। अल्लाह फरमाते हैं इज तस्तगीसून रब्बकुम फस्तजाब लकुम, जब तुम अपने रब से मदद मांग रहे थे तो अल्लाह ने तुम्हारी दुआ को कबूल किया। इन्नी मुमीतुकुम, तो अल्लाह ने तुम्हारी मदद की। अल्लाह फरमाते हैं हमने तुम्हारी मदद की, कैसे की? फरमाया जिब्रील फरिश्तियां नूं नाल लै जा, हर साहबी दे मोटे नाल एक फरिश्ता खलोता होना चाहिए जिहड़ा मक्के दे मुशरिकां नाल साहबा दे नाल रल के लड़े। सर आप समझ आ गया? तो मदद किस की थी अल्लाह ने? तो हजूर मंगी किदे कोलों सी? इस तस्तगीसून रब्बकुम, जब तुम अपने रब से मांग रहे थे, तो हुजूर ते शिरक नहीं ना कर सकते। अल्लाह मदद मंगी हजूर को, अल्लाह जिबरील ते फरिश्तियां दे वसीले नाल बदर विच मदद फरमाई। तो आपने मदद का तरीका समझ आया? आयत नंबर दो अगली आयत, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम दियां अखां दी बिनाई कमजोर हो गई, नजर आना घट हो गया। अब यद तैना हो, तो अल्लाह फरमाते हैं इज़ हबू बि कमीसी हादा फअल्कूहु अला वजह अबी याति बसीरा, तो अल्लाह ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को हुक्म दिता थे, हजरत यूसुफ ने अपनी कमीज भेजी, फअल्कूहु अला वजह अबी, और फरमाया इस कमीज नु मेरे वालिद दी अखां ते डाल दियो, याति बसीरा उन्हां दी बिनाई लौट आएगी। तो अखां कौन ठीक करदा है? बोलिए अल्लाह। तो गोया सेहतमंद ता अल्लाह ही करता है, मगर अल्लाह ने अपने महबूब बंदे दे वजूद नाल लगे हुए कुर्ते नू वसीला बना के सेहत अता फरमाई। तो हुण कुर्ता महीमा नहीं मश मुश्किल कुशा होवेगा कि अल्लाह ने उसके अंदर ये ताकत रखी सी, और अल्लाह ने उसके वसीले नाल हजरत याकूब दी अखां नू सेहत अता फरमाई। आज खुद कुर्ता कोई ताकत रखदा, अल्लाह उदे अंदर है ताकत, इदे तो कोई भाभी भी नहीं भाग सकता, क्योंकि आयत कुरान है सूरह यूसुफ। तो भागोगे कहां? भागोगे वहां, भाग के कहां जाएंगे? तो भागना नहीं चाहिए, मानना चाहिए। भागिए मत, मानिए, झगड़िए मत, तस्लीम कीजिए, अपनी तरफ से तुक्के ना लगाइए, जो कुरान में आया है उसे मान लीजिए। फरमाया इज़ हबू बि कमीसी हादा, तो कोई फिर बंदा है सवाल कर सकता है, फिर अल्लाह ताला डायरेक्ट नहीं दे सकता? तुसी सुन्नी की समझते हो अल्लाह ताला डायरेक्ट सेहत नहीं देता?
ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਦਿੰਦਾ ਤੇ ਹਸਪਤਾਲ ਦਾ ਛੱਡੋ ਪੱਕ ਜੂ ਇਹ ਬਲ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਜੋ ਆ ਗਿਆ ਬਾਈ ਦਾ ਮਰੀਦ ਤੋਂ ਫਹੁਆ ਯਸ਼ਫੀਨ ਜਬ ਮੈਂ ਬਿਮਾਰ ਹੋਤਾ ਹੂੰ ਤੋ ਮੁਝੇ ਸਿਹਤ ਕੌਣ ਦੇਤਾ ਹੈ ਤੋ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਤੇ ਬਲਡੋਜ਼ਰ ਫਿਰ ਉਹ ਐਵੇਂ ਇੰਨਾ ਬਜਟ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਖਾਧੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਅੱਗੇ ਬੜੀ ਮਹਿੰਗਾਈ ਹੋ ਗਈ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਅੱਲਾ ਹੀ ਹੈ ਪਰ ਇਹ ਦਵਾਈ ਸ਼ਵਾਈ ਵਸੀਲਾ ਹੁੰਦੀ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਦੀ ਦਵਾਈ ਵਸੀਲਾ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਦੀ ਅੱਲਾ ਦਾ ਵਲੀ ਵਸੀਲਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਦਿੰਦਾ ਅੱਲਾ ਹੀ ਮੇਰਾ ਕਤਨ ਇਹ ਨਜ਼ਰੀਆ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਨਜ਼ਰੀਆ ਜਾਂ ਆਪਣਾ ਖਿਆਲ ਜਾਂ ਆਪਣਾ ਅਕੀਦਾ ਦੂਸਰੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਥੋਪ ਦਿਆਂ ਨਾ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਸੌਦਾ ਪਲੇਟ 'ਚ ਰੱਖ ਕੇ ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਦਰਦਰਨਾ ਹੈ ਨਾ ਜਿਹਦਾ ਦਿਲ ਕਰੇ ਉਹ ਲੈ ਲੈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਅਗਲੀ ਦੁਕਾਨ ਤੋਂ ਲੈ ਲੈ ਵੇਖਣਾ ਤਾਂ ਚਾਹੀਦਾ ਨਾ ਮੈਂ ਇਸ ਕੀ ਧਰਿਆ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਬੈਠਾ ਹੈ ਇਸ ਕੀ ਰੱਖਿਆ ਵੇਖੋ ਤੇ ਸਹੀ ਦੇ ਸੌਦੇ 'ਚ ਕੀ ਹੈ ਪਸੰਦ ਆਇਆ ਤੇ ਲੈ ਲਿਆ ਨਾ ਆਇਆ ਤੇ ਆਖਿਆ ਬਈ ਇਹ ਸਾਡੇ ਬਾਰੇ ਦਾ ਨਹੀਂ ਮੰਗ ਹੈ ਸਾਡੇ ਬਾਰੇ ਦਾ ਨਹੀਂ ਕੁਆਲਿਟੀ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਜਿੱਥੋਂ ਕੁਆਲਿਟੀ ਔਰ ਰੇਟ ਸਹੀ ਲੱਭ ਗਿਆ ਉੱਥੋਂ ਜਾ ਕੇ ਲੈ ਲਿਆ ਉਹ ਰੇੜੀ ਵਾਲੇ ਨਾਲ ਲੜਨਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸਿਆਣੇ ਬੰਦੇ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ ਹੈ ਕਿ ਨਾ ਹਾਂ ਤਾਂ ਬਈ ਲੜੋ ਮਾਤ ਆਪ ਦੇਖੋ ਜੋ ਆਪ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਏ ਉਹ ਲੈ ਲਓ ਕਦੀ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਕੋਈ ਸੌਦਾ ਨਹੀਂ ਦੇਵੇਗਾ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖੇਗਾ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਪਸੰਦ ਕਰਨਾ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਠੀਕ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਪਸੰਦ ਆ ਗਿਆ ਅਜ਼ੀਜ਼ਮ ਯਾਦ ਰੱਖੀਏ ਅੱਲਾ ਵੀ ਮੌਲਾ ਹੈ ਜਿਬਰੀਲ ਵੀ ਮੌਲਾ ਹੈ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਇਸ ਗੱਲ ਤੇ ਕੋਈ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਅੱਲਾ ਵੀ ਮੌਲਾ ਹੈ ਤੇ ਜਿਬਰੀਲ ਵੀ ਮੌਲਾ ਹੈ ਤੇ ਕੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਆ ਨਾ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਨੇ ਇਹ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਿਰਕ ਹੱਲ ਪਜਾਂਦੇ ਹੋ ਇੱਥੇ ਸ਼ਿਰਕ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿਉਂ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਫਿਰ ਅੱਲਾ ਵੀ ਮੌਲਾ ਤੇ ਅਲੀ ਵੀ ਮੌਲਾ ਸਿੱਧਾ ਸਿੱਧਾ ਭੈਣ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਤੁਸੀਂ ਅਲੀ ਪਾਕ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਰਲਾ ਛੱਡਿਆ ਅਰਜ਼ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਰੋਜ਼ ਹੀ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਫਿਤਰਤ ਹੈ ਜਦੋਂ ਉਹ ਕਿਸੇ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਕਰ ਲਵੇ ਮੁੜ ਇਨਸਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਦੜਾ ਬਣ ਜਾਏ ਨਾ ਫਿਰ ਉਹ ਇਨਸਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਨੱਕ ਹੋਣਾ ਵਾ ਉਹ 4 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਦਵਾਈ ਲੈਣ ਗਿਆ ਅਜੇ ਨੈਸ ਲੱਭਣੋ ਰਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਅਜੇ ਲੱਭਣੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆ ਜਾਏਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦਾ ਬੇਲੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਖੇਬ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਪਿੱਛੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀਆਂ ਲੱਤਾਂ ਭਜੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਸਹੀ ਹੋ ਗਏ ਉਹ ਕਦੀ ਸੱਜੀ ਤੇ ਪਲਸਤਰ ਲਾ ਲੈਂਦਾ ਕਦੀ ਖੱਬੀ ਤੇ ਲਾ ਲੈਂਦਾ ਉਹ ਅਜੇ ਗੁਲਣੋ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਜ਼ਖਮ ਹੀ ਬੜਾ ਵੀ ਆਈ ਵੀ ਉਹ ਜੇ ਗੁਲਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮਤਲਬ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੰਨ ਲਿਆ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੰਨ ਲਿਆ ਤੇ ਜਿਹਨੂੰ ਬੰਦੇ ਮੰਨ ਲੈਣ ਉਹਦੀ ਦਲੀਲ ਉਹ ਲੈ ਗਈ ਉਹਦੇ ਭਾਵੇਂ ਜਦੋਂ ਹਕੀਕਤ ਇਹ ਸਾਰੇ ਫਰਾਡੀ ਬਾਈ ਆਪ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆਈਏ ਅਗਰ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਹੈ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਤਰਫ ਇਹ ਐਲਾਨ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਵਾ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇਤਫਾਕ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਦਵਾਈਆਂ ਮਗਰ ਲੱਗੇ ਰਹੋ ਬਾਜੀ ਉਹਨਾਂ ਸਹੀ ਹੋਣਾ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਮੈਂ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਮੰਨਿਆ ਆਪਣਾ ਰਾਹਬਰ ਤੇ ਰਹਿਨੁਮਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਉਹ ਹੀ ਲੀਡਰ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇੰਨੀ ਔਕਾਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਲੀਡਰ ਬਣ ਲੈ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਆਪ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆਈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਆਈ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਵਿਚਾਰਿਆਂ ਦੀ ਔਕਾਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅਸੀਂ ਆਖੀਏ ਸਾਡੇ ਲੀਡਰ ਨੇ ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਹੈ ਕੀ ਸਿਵਾਏ ਦੌਲਤ ਤੋਂ ਅਤੇ ਫਰਾਡ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਸਾਡੇ ਲੀਡਰ ਨੇ ਤੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਸਾਡੇ ਲੀਡਰ ਨੇ ਤੇ ਅਬੂ ਬਕਰ ਨੇ ਸਾਡੇ ਲੀਡਰ ਨੇ ਤੇ ਉਸਮਾਨੋ ਉਮਰ ਨੇ ਸਾਡੇ ਲੀਡਰ ਨੇ ਤੇ ਅਮਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਸਾਡੇ ਲੀਡਰ ਨੇ ਤੇ ਹਸਨ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਇਹ 2 ਨੰਬਰ ਲੋਕ ਸਾਡੇ ਲੀਡਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ ਤੇ ਬਈ ਹੋਣ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲੀਡਰ ਜਾਣੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਜਾਣੇ ਦੁਆ ਇਹ ਵਿਚਾਰੇ ਇੰਨੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਬਈ ਅੱਲਾ ਸਨ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਲੀਡਰਾਂ ਨਾਲ ਉਠਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਮੈਂ ਕਰ ਸਕਣਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਲੀਡਰ ਮੰਨਿਆ ਯਾ ਅੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਉਠਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰਾ ਲੀਡਰ ਐਡਾ ਸੋਹਣਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਲੀਡਰ ਐਡਾ ਕਰਮਾਂ ਵਾਲਾ ਹੈ ਕਿ ਕਾਇਨਾਤ 'ਚ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਵੀ ਐਲਾਨ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਹੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੋਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ ਵਿਚਾਰਿਆ ਕੀ ਲੀਡਰ ਛੋੜੋ ਚਲੋ ਤੂੰ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਾਹਿਬ ਕਿ ਦਲਾਇਲ ਹਰ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਨੇ ਹਰ ਬੰਦਾ ਦਲੀਲ ਦਿੰਦਾ ਆਪਣੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਦਲਾਇਲ ਹੈ ਨਹੀਂ ਜਿਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਪਸੰਦ ਆ ਜਾਏ ਅੰਨਾ ਸੁਫੀਮਾ ਯਾ ਸ਼ਕੂਨ ਮਜ਼ਾਹਿਬ
बंदे जिन्हों मान लैन उनके बारे वो सारिया गल आपे ढूंढ लेंगे है कि ना। सुनिए और याद रखिए वक्त थोड़ा है, मैं ज्यादा तवील तकरीर नहीं करता। इन अल्लाह हुआ मौला हो, अल्लाह तुहाडा मौला है, जिब्रील भी तुहाडा मौला है, सालेहीन मोमिनीन। हुण सवाल आ रही है सालेहीन मोमिनीन तू कौन मुराद ने, तो पहला जवाब यह है कि इहदे विच सारे औलिया अल्लाह, क्योंकि हर वली अल्लाह साले होंदा है और साहिब ईमान होंदा है, और तमाम सालेहीन मोमिनीन दे सरदार मौला अली। तवज्जो है तुहाडी, और उस दे उत्ते कुराने पाक दी तफसीर दे दो तरीके ने, एक कुरान खुद अपनी तफसीर करे और एक कुरान दी तफसीर होए जिहड़ी रसूलुल्लाह फरमान, कि इस दा माना आए या रसूल अल्लाह मौला दी अल्लाह अल्लाह मौला ए भी समझ आ गई, जिब्रील मौला भी समझ आ गई है, कि सालेहीन मोमिनीन चो कौन मुराद ने। तो इस नु समझण वास्ते आप नु मुस्नद इमाम अहमद हम्बल के अंदर एक हदीस मौजूद है, और मिशकातुल मसाबी के अंदर हदीस मौजूद है, और सुनन नसाई के अंदर हदीस मौजूद है, खसाइस अली किताबें पढ़िया पैण। क्या जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम गदीरे खौम के मौका से तशरीफ लाए, अखद बियद अलीहिम, तो हुजूर ने मौला अली का हाथ पकड़िया, और दुनिया ने इस आयत की तफसीर करके दसी कि अल्लाह कुरान में फरमाते हैं फइन्नल्लाह हुवा मौलाहु व जिब्रील व सालिहुल मुमिनीन। अल्लाह तुहाडा मौला है, जिब्रील तुहाडा मौला है, सालेहीन मुमिनीन तुहाडे मौला ने। हुजूर ने मौला अली दा दस्ते मुबारक पकड़िया और फरमाया मन कुल तो मौला हो फहाना अलीउल मौला हो, फरमाया जिसका मैं मौला वा उसका अली मौला है, जिसका मैं मौला वा उसका अली मौला है। अल्लाहुम्मा वालिमन वाला हो वादिमन आदा हो, या अल्लाह जिहड़ा अली नाल प्यार करे तू उहदे नाल प्यार कर, जिहड़ा अली नाल दुश्मनी रखे या अल्लाह तू उस बेईमान तू दुश्मनी रख, वादिमन आदा हो जो अदावत अली नाल रखे या अल्लाह तू भी उहदे नाल अदावत रख। मौला अली सरकार दा मुहब्बत दिल में होनी चाहिए, अदावत नहीं होनी चाहिए। बाद बंदे साहबा की पार्टी करदे आ दिल में बुग अली रख लेंगे, वो रखते कोई नहीं जिवें आ जाता है, तवज्जो है कि ना। तो वो वास्ते मैं ना किसी दरवेश को बव्या करो जिहड़ा अली अली करता हो, तो भी दिल अली पाक की मुहब्बत नाल मामूर रहे, और अक्स भी यही है बाद बंदे अली अली करते हैं ना चाहते हो उन्होंने दिल साबा कराम के बारे इंजे ना एवं मैल से ही आ जाए, इस गल तो महफूज बंदा किवें रह सकता है। बंदा सुनी हो, बंदा सुनी हो तो ना आल का बूज अंदर आ ना साबा का बूज अंदर आ। अलहमदुल्ला अहलु सुन्ना एजाज हासिल है कि इन्होंने दिल में जिक्रे अली वास्ते भी गुंजाइश होती है तो जिक्रे साहबा वास्ते भी थां होती है। अलहमदुल्ला रब्बिल आलमीन सुनिए दा ईमान रकीदा हुंदा है बण यार अली दियां यारां दा। वैसे जिस बंदे नात लिखी आई उस लिखी सी बण यार नबी दियां यारां, मैं जरा उदे तब्दीली की अपनी मर्जी नाल, मैं थोड़ा जिहा इंज करके करना चाहिए बण यार अली दियां यारां दा, क्योंकि हो सकता है इहदा असर जरा ज्यादा हो जाए। हाँ जी इहदा असर मेरे ख्याल नाल जरा डाढ़ा हो सीधा, वह भी सोहना है, वह भी गलत नहीं है, लेकिन हालात के तकाजिया नाल गल नूं समझाना हुंदा ना, तां कहना बण यार
अली दिया यारा सुन यकीदा सुन लो यार मैं नौकर पंजा बारा कुछ सुनी होते ही नहीं जरा हजूर दी आल का नौकर ना हो अजीजम जरा प्यार नाल कहिए बणिया नबी दिया यारा बन यार नबी दिया यारा शक होवे ते चल मदीने वेख ले जोड़ मजारा दा अगर शक होवे ते मदीने करना चाहिए मदीने जाओ अल्लाह तुहाडे शक काट देवेगा ताके नवा शक होवे ते चल मदीने अल्लाह सब नु मदीने लै जाए शक होवी ते चल मदीने वेख ले जोड़ मजारा दा बणिया असल में जो बंदा इंज आंदा है ना उदू समझ लिया करो कि जो किसी बंदा जख्मी होवे ना तो स्पिरिट लाइए तो वह ध्यान दे लै गयो मार कच्चे साड़ छड़े उन्हें करो भाई साड़ना ये दवाई ते लाइए ताकि जनाब दे जरासीम मर जाए गलती समझ आई मैं तो जरासीम ने लगे उते तो उते स्पिरिट पे लेने आ थोड़ा जा लड़दा जरूर है पर थोड़ा जा टापना साकिन रहो इंशाल्लाह ये दे लड़न तो बाद तेनू जनाब सुकून भी एडे ही होना जरासीम मर जाए तवज्जो है भाई साहब के ना अजीजा ने मन बस ये मर्ज किसे च भी पाया जा सकता लेकिन अमूमी तौर पर सुनिया में नहीं हुंदा लेकिन बाद मौलविया ते पीरा में आ जाता है पीर उबे अली सराग लंघ जाते हैं ते साहबा तो दूर हो जाते हैं ते मौलवी उबे साहबा में चंगा लंघ जाते हैं ते अली पाक तो दूर हो जाते हैं सिवाय सच्चे उलमा तो जेडे सच्चे उलमा होंगे तवाज़ुन बरकरार रखते हैं वो अली पाक नाल भी मुहब्बत रखते हैं और असहाब पाक नाल भी मुहब्बत रखते तो असी सुननी हाँ तवाज़ुन बरकरार रखो तकरी भी चुप फाद के रखो भाई जी डंडी मारनी नहीं चाहिए डंडी मत मारो अली तुहाडा मौला है अली तुहाडा मौला है मैं चुके जिक्र अली पाक दा करना फिर लंघदे आ तोड़ जाना है ना अली पाक का जिक्र कर दे आगे जाना है मेरे सज्जन मेरे अजीज मेरे हुजूर दी एक साहबजादी मौला अली दी सौजाए मोहतरमा ने नाम फातिमा जहरा है मेरे हुजूर दिया दो साहबजादियां हजरत उस्मान दिया बीवियां ने नाम हजरत सैयदा रुकैया ते सैयदा उम्मे कुलसोम है फिर मैं आखांगा ना बन यार नबी दिया अबू बकर दी उमर को हुजूर ने बेटियां दे रिश्ते लेने उस्मान वाली नो हुजूर ने रिश्ते अता फरमाए ने पक्का नौकर होए जिन्ना को साई लै लैन उन्हां नाल भी प्यार करे जिन्हां नू साई दे देन उन्हां नाल भी प्यार करे मेरे बुजुर्गों काश आ एक जुमला तुम समझ लो हुजूर ने अपनी मर्जी नाल ना लेने ना दित्ते ने ले भी अल्लाह दी मर्जी नाल दित्ते भी अल्लाह दी भाई साहब समझ आप नु ये लगदा है कि हुजूर दी मर्जी हो रही थी अल्लाह दी मर्जी हो रही ऐसा हो सकता है फिर दा मतलब है जो हुजूर कीता है वो अल्लाह दी मर्जी नाल कीता है अल्लाह दी मर्जी ते भी इतराज़ हो सकता है ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह अल्लाह दी मर्जी है ना भाई साहब रब दी मर्जी है और मेरे रब दे यार दी मर्जी है हुजूर ने
भाई साहब झंडा मौला अली नू दिता है खैबर दे अंदर, मुसल्ला अबू बकर सिद्दीक नू दिता है मदीने दे अंदर। ना ना जाने मन समझ आई के ना, तो जिन हजूर झंडा दिता एतराज क्यों करी, जिन हजूर मुसल्ले ते खिलार के पूरी कौम दा उम्मत दा इमाम बनाया सी एतराज क्यों करी जी। हजूर ने अली पाक नू हिजरत दी रात अपने बिस्तर ते सुलाया है, मेरे नबी पाक ने अबू बकर नू अपनी मजार विच सुलाया है। आफल शायद मेरा बेली भी है, साडा तलक भी है, एक दूजे नाल सी फोन शून ते भी हलवा कर दे रहा हाफज एवें गल लेकिन ये भी साड़ी हाफज नाल को हैलो है मतलब है ते हाफज तू नारे ना मार ये ना आखना मैं पीरा नाल हैलो आया है ते एवें दबी आउंदा है गल एडी नारे वाली कोई नहीं मुड़ हाफज आ ते पीरा नाल रलिया आ ते आपे ही नारे मारदे रहे वो है ते गल इंज परे ना आखना अपना बेली आसू दे तू पीर नारे मरेंदा रहा कर मार जी समझ आई है। लिहाजा आफज तू चुप करके रहो, दूजिया ही तू किसे नारा लगाना हो तो बेशक लगाए, नहीं तो आफज तू ना लगा हो तू पार्टी का बंदा है। हाँ जी तवज्जो है भाई साहब, आप सुनिए सुनिए। और मैं मस्जिद च बह के पिया तुहानू गल दसना कि हाफज सन चंगा लगता है, ये नहीं भाई मतलब कोई सरसरी जी नहीं, अच्छा लगता है मैंने कि बंदा अच्छा है और बड़ा आखिल और दाना आदमी, अच्छा आदमी है, दीन वाला आदमी है और परे पंजायत वाला बंदा है। मेरी नजर है, मैं अपनी नजर की गल करी तो मेरी नजर है जाफर परे पंजायत वाला बंदा है। मौलवियां बड़ा अंदरू जानता है, दूजिया गलों का मैंने को नहीं पता, बवाही करनी आती नहीं आती, मौलवियां तो पीर अंदरू जानता है। ये तुम मरना पोसी बाकी भावे कोई ना कोई इनके को अंदर वाली आख है जिन्हें नाले जानता है। इन्हीं अल्लाह ताला ने बसारत नहीं बसीरत रोशन की थी। इदे कोल बसारत वाली अख नहीं बसीरत वाली नजर है, पक्का सुन्नी रोड़ां वल। अजीजा ने मन आइए सुनिए और याद फरमाइए, अल्लाह दे पाक नबी सरकार ने मौला अली नूं अपने मोढ़ियां ते उठाया है, तेरे ते मेरे नबी ने सिद्दीक दे मोढ़ियां ते सवारी की थी। यानी सिद्दीक नू हजूर ने सवारी बनाया, आप उन्होंने मोढ़ियां ते बैठे, ते अली नू आपने खुद अपने मोढ़ियां ते उठाया है। तो भाई जी जिन्हू चा लैना सी उन्होंने तो भी सदके, जिन्हें उत्ते बह जाना सी उन्होंने तो भी सदके। कहानी वंड क्यों करिए नौकरा जी। अजीजा ने मन अपनी अपने रंग होंगे, मेरे आका करीम तेरे ते मेरे नबी सोना सरकार गजवाए अहज़ाब दे अंदर तशरीफ फरमाए, काफर का एक बहुत बड़ा पहलवान शुदा नाम सी इब्ने अब्द फुद, उन्हें खंदर क्रॉस की थी और आख्या कि है कोई जेड़ा मेरे ना लड़े, तो मुश्किल ते आई ना, मुश्किल इस तू आई वो ना लड़ता बंदा कोई ना, वो एक हजार बंदे के बराबर गिनिया जाए। आडे को इंजन होंगे भाई, एक आर्स पावर दया, दो आर्स पावर दया, चार आर्स पावर दया, वो अरब के अंदर मशहूर सी कि हजार बंदियां दी पावर ए दे इब्ने अब्द बोते, और ये रसूलुल्लाह दी ज़बान ही चुरी गया, ये नहीं भाई मेरा ख्याल है, हुजूर ने फरमाया कि हजार बंदे दे बराबर, पूरा कुफर दी कंड ते खलोता सी, वो पूरे कुफर दा नुमाइंदा सी, अली पूरे ईमान वालियां दे नुमाइंदा सी। अल्लाह अकबर कबीर, हजरत आपकी तवज्जो है। अजीजा ने मन उन्हें आखिया है कोई मेरे ना लड़े, तो फिर मुश्किल आई ना, तो फिर मुश्किल कुशा बन के अली आए, आप खड़े हुए अल की दी या रसूल अल्लाह मैनू इजाजत दियो मैं इस बेईमान ना लड़ा, सुनया मैनू छुट्टी दियो मैं इहदे नाल लड़ना। हुजूर ने फरमाया अली बैठ जाओ, वो हजार बंदे नाल कल्ला लड़ता है, वाह बैठ जाओ। मौला अली बह गए, उन्हें फिर आख्या है कोई जेड़ा मेरे नाल लड़े,
हजरत अली दोबारा फिर खड़े हो, सरकार मैं इजाजत दो, मैं इस बेईमान न लड़ा। हुजूर ने फिर बिठा दिता, उन्हें तीजी बारी फिर आख्या, है कोई जेड़ा मेरे न लड़ सकता हो, कि गए हो? मौला अली सरकार फिर खड़े हुए ने, अर्ज की या रसूल अल्लाह मैनु इजाजत दो, मैं इस बेईमान न लड़ा। हुजूर वर्मा दे ने अली ओ इब्ने अब्दे वो ते जेड़ा हजार बंदे नाल कल्ला लड़न वाला है। अली अर्ज करदे या रसूल अल्लाह जे ओ इब्ने अब्दे वो ते की होया, मेरी मां ने भी मेरा नाम हैदर रखिया होया है। हजरत वजह है, हजरत मौला अली सरकार तलवार उठाई, हुजूर ने अपना इमामा शरीफ उतार के मौला अली दे सर ते धरया है और फरमाया, अल्लाह सोनिया मेरे अली दी हिफाजत फरमा। दुआ ते मां दी भी होवे ते बड़ी होंदी है, ते जिन्नू दुआ आमना दे लाल दी लगी होवे उन कौन हरा सकदा है? भाई साहब अदीला ने मन मेरे नबी पाक सरकार ने अली नु दुआ दिती है और अली पाक दे सर ते अपनी पग धरी है। दुनिया वालों हुण अली दी इज्जत फकत अली दी नहीं, अली दी इज्जत रसूलुल्लाह दी इज्जत बन गई है। गवा मदीने की हर गली है, जिधर भी देखो अली अली है गवाह, मदीने की हर गली है गवाह, मदीने की हर गली है जिधर भी देखो अली अली। हजरत मौला अली करम अल्लाह वजहुल करीम उन्हां दे सामने गए तो उसने कहा कि भाई छोरा मैं तेरे नाल नहीं लड़ना। आपने फरमाया मगर मैं तो तेरे नाल लड़ना है। उसने कहा अच्छा कौन है तू? तो आपने फरमाया मैं अली इब्न अबी तालिब हूं। उसने कहा तेरे वालिद नाल साडे बड़े अच्छे ताल्लुकात ने, टुर जा छोरा मैं नहीं तेरे नाल लड़ना। आपने फरमाया मैं मगर तेरे नाल लड़ना है। उसने कहा जे तू लड़ना ही है ना तो फिर कोई आखिरी ख्वाहिश तेरे दिल ले जाए तो वह कर ले। मेरे नाल जेड़ा भी लड़िया वह कभी अज तक जिंदा नहीं गया, चलो तेरी ख्वाहिश पूरी कर देंगा। मैं जेड़े भी अगे बंदे मारे ने ना उन्हें सारे तो पुछदा रहा जेड़िया जेड़िया उन्हें आखिरी ख्वाहिशा की सन, मैं उन्होंने पिछे पूरिया की तू भी कर। अगू फिर हूँ मौला अली आए, आपने फरमाया मेरी भी ख्वाहिश है वे फिर पूरी कर। उन्हें ख्याली करो आप फरमाते ने कलमा पढ़ ले मेरे नबी दा दोज़ख दी अग तो बच जाएगा। उस ख्याली में थे कलमा पढ़न नहीं आया कोई होर ख्वाहिश करो। आप फरमाते ने नस जा अली को बच जाएगा। फरमाया या ते कलमा पढ़ ला ते या नस जा तेनू मंगार के लियांदे आ मक्के वालिया साडी तेरी लड़ाई जाती कोई नहीं असी जानिए ते मक्के वाले जानन जा नस जा। उस आखे ना मैं नहीं नसना मैनू अरब दियां बीबियां ताने देने ते मैनू ये बारा नहीं खांदा कि मेरे जिहा बंदा नस जाए कोई होर ख्वाहिश। अली फरमांदे ने ठीक है जे दोवें नहीं करदा तीजी मेरी ख्वाहिश है वे सारा जोर ला पैना तू तलवार चला तेरे दिल च कोई अरमान ना रह जाए। अली दूजी बारी टाइम नहीं देना। ऐ सुनिया दे मुर्शिद अली ने सुनिया दे मुर्शिद अली है जिन्हां कोल धक्के नाल बैत ले लैण कदी मुसल्ला खो लैण कदी उन्हां दा बाग खो लैण वो पता नहीं किन्हां नूं बंदे मंदे
ਸਾਡੇ ਅਲੀ ਤੇ ਆਏ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਮਾਂ ਪੁੱਤਰ ਲੜਨ ਵਾਲਾ ਜਮਿਆ ਹੀ ਹੋਈ ਸਾਡੇ ਅਲੀ ਤੇ ਬਹਾਦਰ ਨੇ ਸਾਡੇ ਅਲੀ ਤੇ ਜੁਰਤ ਵਾਲੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਅਲੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੂੰ ਬਾਗ ਖੋਲ ਹੈ ਨਾ ਬਾਗ ਖੋਣ ਵਾਲਾ ਜਮਿਆ ਹੀ ਕੋਈ ਬਾਗ ਹੁਣਦਿਆਂ ਛਾਵਾਂ ਤੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਖੋ ਸਕਦਾ ਉਹ ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਛਾਵਾਂ ਦੇ ਬਾਪ ਹੈ ਕੀ ਆਂਦੇ ਹੋ ਕਿਉਂ ਬਾਈ ਹੁਣ ਤੇ ਜੀ ਸਈਦਾਂ ਦਾ ਮੁਰੀਦ ਫੌਤ ਹੋ ਜਾਏ ਨਾ ਕਿਸੇ ਸ਼ਾਹ ਦਾ ਮੁਰੀਦ ਫੌਤ ਹੋ ਜਾਏ ਉੱਥੇ ਭੁੱਲ ਕੇ ਕੋਈ ਦੂਜਾ ਸ਼ਾਹ ਆ ਜਾਏ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲੇ ਸ਼ਾਹ ਹੋਈ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਭਈ ਆਏ ਸ਼ਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਲੰਘ ਜਾਵਾਂ ਤੇ ਯਾ ਇਹਨੇ ਇੱਥੋਂ ਪਾਰ ਕਰਾਂ ਇਹਨੂੰ ਪਤਾ ਨਾ ਭਈ ਇਹ ਸਾਡੇ ਸ਼ਾਹ ਮੁਰੀਦ ਨੇ ਹੁਣ ਤੇ ਸ਼ਾਹ ਏਡੇ ਡਾਡੇ ਨੂੰ ਮੁਰੀਦਾਂ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਪੈਰ ਨਹੀਂ ਧਰਨ ਦੇਣਾ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਦਿਲ ਆ ਬਾਬਾ ਖੋ ਲਿਆ ਭਾਈ ਜੀ ਛੱਡੋ ਪਰਾ ਇਹ ਕਿਸੇ ਕਹਾਣੀਆਂ ਬਣਾਏ ਨੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਫਲਾਣੀ ਕਿਤਾਬ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਫਲਾਣੀ ਕਿਤਾਬ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਉਹ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਭਾਈ ਆ ਛੱਡ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਚੱਕਰ 'ਚ ਪੈ ਗਈ ਤੇ ਲੰਮਾ ਕੰਮ ਹੋ ਜਾਣਾ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਕਿ ਨਾ ਇੱਕੋ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਸੁੰਨੀ ਅਕੀਦੇ ਵਿੱਚ ਆਲੇ ਰਸੂਲ ਅਤਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਮੰਗਣ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਉਦੋਂ ਮੰਗਿਆ ਤੇ ਦਿੱਤਾ ਨਾ ਉਦੋਂ ਮੰਗਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਓਏ ਅਤਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਭਲਿਆ ਉਹ ਮੰਗਣ ਵਾਲੇ ਹੈਣ ਨਾ ਬੋਲਾ ਲਈ ਸਰਕਾਰ ਬੈਠੇ ਸਨ ਤੇ ਇੱਕ ਮੰਗਤਾ ਆਇਆ ਉਹ ਬੰਦੇ ਕਰਮਾ ਵਾਲਿਆ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਬੂਹੇ ਅਲੀ ਦੇ ਤੋਂ ਮੰਗ ਲੈਂਦੇ ਆ ਉਸ ਕਹੇ ਸਰਕਾਰ ਮੇਰੀਆਂ ਢੇਰ ਸਾਰੀਆਂ ਖਾਹਿਸ਼ਾਂ ਨੇ ਕੰਮ ਢੇਰ ਸਾਰੇ ਨੇ ਕੋ ਅਤਾ ਕਰੋ ਸਰਕਾਰ ਜਿੱਥੇ ਬੈਠੇ ਸਨ ਉੱਥੇ ਥੱਲੇ ਪੱਥਰ ਅਰਬ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਉਂਝ ਪੱਥਰ ਹੁੰਦੇ ਆਪਨੇ ਇੱਕ ਪੱਥਰ ਚੁੱਕਿਆ ਫਰਮਾਇਆ ਲੈਲਾ ਤੂੰ ਮੁੱਠ ਬੰਦ ਕਰ ਹੁਣ ਉਸ ਵੇਖਿਆ ਪੱਥਰ ਚ ਆਇਆ ਨੇ ਫੂਕ ਮਾਰਿਆ ਨੇ ਬੰਦ ਮੁੱਠੀ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਜਾ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੋਈ ਉਸ ਦਿਲੇ ਚੋਂਦੇ ਚ ਵਸ ਵਸ ਆਇਆ ਪੱਥਰ ਇਸ ਫੂਕ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਇਹ ਪੱਥਰ ਨਾਲ ਕੀ ਬਣ ਸੀ ਮੈਂ ਮੰਗਿਆ ਕੀ ਇਹ ਨਾ ਦਿੱਤਾ ਕੀ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਜਾਣਦਾ ਨਾ ਨਾ ਜਦੋਂ ਬਾਹਰ ਗਿਆ ਤੇ ਤਲੀ ਖੋਲੀ ਤੇ ਤਲੀ ਉੱਤੇ ਹੀਰਾ ਜਗਮਗਾ ਰਿਹਾ ਜਿੱਦਾਂ ਇੱਕ ਸਾ ਗਰੀਬਾਂ ਨੂੰ ਅਮੀਰ ਕਰ ਦੇਵੇ ਉਹ ਖਜੂਰਾਂ ਮੰਗਣ ਵਾਲੇ ਸੈਯਦ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਜਿੱਦਾਂ ਇੱਕ ਫੂਕਾ ਭੁੱਖਾਂ ਕੱਢ ਛੱਡੇ ਜੀ ਖਜੂਰਾਂ ਮੰਗਣੀਆਂ ਸਰ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਸਾਰਾ ਤੇਈਮਾਂ ਨੇ ਕਾਇਨਾਤ ਮੰਗੇ ਅਲੀ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੋਂ ਭੁੱਖੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਸਕਦੀ ਬਲਕਿ ਅਸੀਂ ਆਂਦੇ ਹੀ ਆਵਾਂ ਯਾ ਅਲੀ ਸਰਕਾਰ ਮੈਂ ਮੰਗਤਾ ਤੇਰਾ ਯਾ ਅਲੀ ਸਰਕਾਰ ਮੈਂ ਮੰਗਤਾ ਤੇਰਾ ਮੇਰਾ ਕਰ ਦੋ ਬੇੜਾ ਪਾਰ ਮੈਂ ਮੰਗਤਾ ਤੇਰਾ ਕਹੀਏ ਯਾ ਅਲੀ ਸਰਕਾਰ ਮੈਂ ਮੰਗਤਾ ਤੇਰਾ ਯਾ ਅਲੀ ਸਰਕਾਰ ਮੈਂ ਮੰਗਤਾ ਤੇਰਾ ਯਾ ਅਲੀ ਸਰਕਾਰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਵੀ ਵੱਡਾ ਬੰਦਾ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ ਉਹਦੇ 'ਚ ਵੱਡਿਆਂ ਬੰਦਿਆਂ ਵਾਲੀਆਂ ਖੂਬੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਤਾਂ ਵੱਡਾ ਬਣਦਾ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਈ ਗੱਲ ਦੀ ਮੈਂ ਕੀ ਆਖਿਆ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਵੀ ਬੰਦਿਆਂ 'ਚੋਂ ਸਿਰ ਕੱਢਵਾ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੱਖਰੀਆਂ ਖੂਬੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦੂਜਿਆਂ ਤੋਂ ਮੁਮਤਾਜ਼ ਕਰ ਛੱਡਦੀਆਂ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਅਲੀ ਸਖੀ ਆਏ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਅਲੀ ਇਬਾਦਤ ਗੁਜ਼ਾਰ ਆਏ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਅਲੀ ਸ਼ੁਜਾ ਹੈ ਬਹਾਦਰ ਹੈ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਅਲੀ ਸਾਹਿਬ ਇਲਮ ਆਏ ਇਨਸਾਨ ਵਿੱਚ ਜਿਤਨੀਆਂ ਅੱਛੀਆਂ ਖੂਬੀਆਂ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਨਬੂਵਤ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਿਤਨੀਆਂ ਖੂਬੀਆਂ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਉਹ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰੱਖੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸਨ ਨਬੀ ਨਹੀਂ ਸਨ ਨਬੀ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਸਨ ਨਬੀ ਨਹੀਂ ਸਨ ਅੱਲਾ ਨਹੀਂ ਸਨ ਮਗਰ ਅੱਛੇ ਇਨਸਾਨ ਵਿੱਚ ਜਿਤਨੀਆਂ ਖੂਬੀਆਂ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਅਲੀ ਪਾਕ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਫਰਮਾ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਐਸੇ
अजीजा ने मन मेरे सजनो मेरे अजीजो असी मौला अली दे गुलामा मनने वाले मौला अली सरकार उस काफर दे सामने खड़े हुए ने साहबा कहंदे ने असी उहदी तलवार उठनी वेखी थल्ले आउंदी वेखी मौला अली ने अपनी ढाल ते उहदी तलवार दा वार रोकिया फिर नारा तकबीर सुनिया अली पाक ने जुल्फकार तलवार उठी इंज लगी है जिवें बिजली चमक दी है टुकड़े करके पार लंघ गई है। अजीजा ने मुहतरम ऐसे हैं हमारे अली इंज दे ने साडे मुर्शिद अली और ना किसे ऐरे जैरे की गल ते लग्या करो ना किसे चीज तू परेशान हो गया करो सुन्नी अकीदा मौला अली सरकार दा अता करदा अकीदा आले रसूल दा अता करदा अकीदा सुन्नी स्कूल ऑफ थॉट दे अंदर ए अकीदा चलदा है कि सुन्नी ओ है जेड़ा सारे सहाबा दा एहतराम और सुन्नी ओ है जेड़े सारी आल दा एहतराम तो एक सवाल ते पैदा होंदा है सारी दा की मतलब है तुहाडा मैं कह सारी का मतलब है कि बेटियां सुन्नी चार मंदन क्योंकि कुरान ने चार आई या अय्युह नबी कुल अज़वाजिका व बनातिका व निसाउल मोमिनीन सुन्नी हजूर दियां बीवियां का एहतराम करते हैं सुन्नी हजूर दी वालदा का एहतराम करते हैं सुन्नी हजूर दे वालिद का एहतराम करते हैं उन्होंने मुहब्बत रखते हैं और उन्होंने ईमान और यकीन रखते हैं और सुन्नी रसूलुल्लाह दी तमाम बेटियां दा एहतराम करने वाला होगा सुन्नी दी निशानियां ने इन्हां नूं पकान लो हुण कुमाज ते हाथ रख के आखे बसाई वाल दी गां ते असीं किवें मान लईए नहीं गल दी समझ आई पर हाथ माझ ते दरे ते आखे आखो ए साई वाल दी गां मैं आखणा मैं चंगी हो सी पर माझी आंदा रहो गां क्यों मानना तू सखणा क्यों ए नहीं दुध दिंदी मैं कह दुध दिंदी पर कुछ निशानियां दा फर्क हुंदा कोई तवज्जो है कि ना मैं क्या बोलिए मजे कुछ फर्क होता ही सुन्नी होने दियां भी कुछ निशानियां ने आम बंदियां ही कि सुन्नी हजूर दी सारी आल दा एहतराम कर सुन्नी हजूर दे सारे सहाबा दा खैर नाल जिक्र कर और ये मेरा नहीं कौल ये कौल इमाम आजम अबू हनीफा जिन्हां दी वजह तों तुसीं हनफी कहलांदे हो ये उन्हां दा कौल फिका अकबर दे अंदर मौजूद है कि ला नज़कुरहुम इल्ला बिखैर सुन्नी वो होता है वो जब भी सहाबा का जिक्र करे तो खैर के साथ करे तो आप अगर अब अगर हनफी और हाथ बन दे हो तो मुंडी ना हाथ ना ना बनो अकीदा भी मनो इमाम आजम रहमतुल्लाह अलैह सिर्फ तो नमाज पढ़न की जाच नहीं सिखाई उन्होंने अकीदा भी दस्या अकीदा है सुन्नी जो भी जिक्र करे सहाबा कराम का तो भलाई नाल करे साहबा कराम दे ऐब ना कढे क्योंकि रसूलुल्लाह ने फरमाया ला तसुब्बु असहाबी तवज्जो है हुण तुसी किसे दे पीर दी ऐब कढो हालांकि उन्हां विच हुंदे ने ऐब उन्हां विच हुंदे ने ते जे कढो ते मुरीद आंदे ने जा जा डिठा तुसी आने तुहाडे पीर मासूम ने अखे नहीं मासूम नहीं पर तुसी हुंदे कौन उन्हां दे ऐब कढण वाले मैं कहा पीरां के भी हथ बनो बाजूर दी आल ते साहब दे ऐब ना कढ़िया कर गल दी समझ आई है कि नहीं आई सजनों साथियों दुआ करया करो अल्लाह हजूर दी आल दी मोहब्बत नसीब हजूर दे सहाबा दा प्यार नसीब फरमाए और ए बच्चे जिन्ना अपने किन्ना ना खत्म हां अच्छा माशाल्लाह अल्लाह बरकत दे और साडे सारे दे मां बाप दी अल्लाह बख्शिश व मगफरत फरमाए ये वाल साहब जुल्फकार पटवारी साहब अल्लाह उन्होंने भी बख्शिश और भी जो साथी ने अल्लाह साहब अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अल्लाह सुनिया जितने बच्चे बच्चियां सारे इस महफल में शरीक ने सब जज़ाए खैर अता बीमारा सेहत अता फरमा भुखिया रिज़्क अता फरमा बे औलाद औलाद अता फरमा तंग दस्तां की तंग दस्ती दूर फरमा जो जो इरादे संगी अपने दिल में रखते हैं उन्होंने पूरे फरमा मेरे मालिक मौला अपने महबूब का सदका साडी सारयां दी हाजरी अपनी पाक बारगाह विच कबूल फरमा साडे गुनाह मुआफ फरमा
सानू आइंदा नेकी दी तौफीक अता फरमा। ये बच्चे विकास के घर च कारोबार च रिज के माल जाने बरकत अता फरमा। या अल्लाह उन्होंने दीनी दुनिया भी भलाइयां नाल मान। अब अजान पढ़ो और